أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير محترم معزز صدر جلسہ معزز علماء کرام ذمہ داران جماعت جمعیت ذمہ داران مسجد حاضہ آج کے اس جمعہ کے دن ویسے مغرب کے بعد دن تبدیل ہو چکا ہے دو دو تقریریں سننے والے دو دو پروگراموں میں شریک ہونے والے ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں معزز سامعین حضرات ویسے جمعہ کا دن پہلے ہی سے ایک جمعہ کی تقریر یا خطبہ ہم نے سنا ہے اور کولار ضلع کے اندر جو بھی پروگرام ہوتے ہیں وہ جمعہ ہی کے دن رکھے جاتے ہیں کوئی بھی کام اگر وہ لگاتار کیا جائے اس کام میں اللہ کی برکت آتی ہے پتہ نہیں کتنے سالوں سے یہ کام عبدالجلیل صاحب کی زیر نگرانی چل رہا ہے کتنے سالوں سے چل رہا ہے جلیل صاحب 18 سال سے 18 سال سے تسلسل کے ساتھ مسلسل کنٹینیو یہ پروگرام جاری ہیں ہم کسی چیز کو شروع کرتے ہیں ایک سال بعد ہم اسے ختم بھی کر دیتے ہیں مگر الحمدللہ یہ چیز شروع ہوئی کولار ضلع میں اور آج اس کی ایک کڑی اس کی ایک نشست اس کا ایک حصہ مسجد کاڑگوڑی نور اعلی نور کے اندر الحمدللہ کیا جا رہا ہے بعد نماز عصر سے اب تک آپ نے ماشاءاللہ بہت ساری تقریریں سنی ہیں اور مجھے ایک عنوان دیا گیا ہے مسلم طالبات جو کالج میں پڑھتی ہیں مگر یہ عنوان حقیقت میں نوجوانوں کے اطراف گھومتا ہے اور پتہ نہیں کیوں مجھے دو عنوان بہت زیادہ لوگ دیتے ہیں چاہے میں جھارکھنڈ بہار میں تقریر کروں چاہے میں تمل ناڈ میں کروں چاہے آندھرا میں کروں یا کرناٹک میں کروں ایک خواتین اسلام اور دوسرا نوجوانان اسلام ابھی دو دن پہلے سنڈور میں بلاری کے پاس 29 اکتوبر کو اسی عنوان پر مجھے وہاں کہنے کے لیے بلایا گیا آپ کو تعجب ہوگا ایک سال پہلے بھی انہی لوگوں نے یہی عنوان دیا تھا میں پوچھا ایک ہی عنوان 2 سال سن رہے ہیں آپ کہا ابھی ہماری پیاس نہیں بجھی ہے بریانی کھانے کے بعد پیاس کیسی لگتی ہے وہی پیاس ابھی بھی ہمیں باقی ہے اس لیے اگلے سال بھی اسی عنوان پر بلائیں گے برحال میں یہ اس لیے بول رہا ہوں میں جاوید صاحب سے گزارش کرتا ہوں اوپر آ جائیں الحمدللہ کوئی جائیں لے کر آئیں جاوید ہارون صاحب کو اوپر بٹھائیں یہ بھی ایک خادم ہے اس مسجد کے الحمدللہ معزز ساتھیوں میں نے اس عنوان کے تحت زیادہ مجھے کہنا نہیں ہے انشاءاللہ تعالی میری 5-6 تقریریں اس عنوان پر یوٹیوب میں موجود ہیں آپ دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ تعالی نوجوانوں کے تعلق سے 5-6 تقریریں موجود ہیں اور میرے بعد انشاءاللہ ابو عمر پرویز موجود ہیں الحمدللہ آپ سے میری گزارش ہے یہ جو نوجوان بیٹھے ہیں یہ مدینہ منورہ سے پی ایچ ڈی کر کے آئے ہیں کیا معنی ہے پی ایچ ڈی کرنے کا مدینہ سے پی ایچ ڈی کر کے آئے ہیں یہاں انہوں نے عمر آباد میں تعلیم حاصل کی اس کے بعد مدینہ جا کر تقریباً 14 سال کے قریب قریب یا اس سے بھی زیادہ وہاں رہ کر مدینہ میں بہت اچھے انداز میں شرف اولا کے ساتھ کیا بولتے ہیں شرف اولا کو انگریزی زبان میں ممتاز نمبروں کے ساتھ کیا انگریزی میں کیا بولتے ہیں اس کو کیا بولتے ہیں جاوید بھائی ڈسٹنکشن نا ڈسٹنکشن کے ساتھ وہ وہاں پڑھ کر آئے ہیں
और इनकी खसूसियत है सीरत रसूल। इन्होंने अपनी पीएचडी उसी किस्म के मौजू में किया है। मेरे बाद वो आपके पास आएंगे इंशाल्लाह, कुछ बातें आपके सामने कहेंगे। उड़पी से ये आए, इसलिए मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, मैं कुछ बातें कहकर अपनी जगह में ले लूंगा। मैंने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी है, आयत का उर्दू माना इंशाल्लाह आपके सामने मैं करता हूं। वही अल्लाह है, अल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ौफ, जिसने इंसान को कमजोर बनाया है। थुम्मा जाला मिन बादी ज़ौफिन कुव्वा, फिर इस कमजोरी के बाद अल्लाह ने ताकत अता फरमाई है। थुम्मा जाला मिन बादी कुव्वतिन ज़ौफन व शैबा, फिर इस ताकत के बाद अल्लाह कमजोर करेगा और बूढ़ा बनाएगा। यखलुकु मा यशा व हुवल अलीम अल क़दीर, अल्लाह जैसा चाहता है अल्लाह पैदा करता है। ये बात गौर से सुने। जी हां, मुस्तकबिल के नौजवानों, मुस्तकबिल के नौजवानों जरा खामोश बैठे हैं इंशाअल्लाह ताला। जी इस आयत पर गौर करें, यखलुकु मा यशा, अल्लाह जैसा चाहता है पैदा करता है, इसमें मेरी तुम्हारी मर्जी नहीं है। वो हुवल अलीम, वो इल्म रखने वाला है। अल क़दीर, वो कुदरत रखने वाला है। मैं इसी मस्जिद से पहला जुमा दिया हूं मेरी जिंदगी का, इसी मस्जिद में पहली तरावी सुनाया हूं। अब मैं आपसे मख्फी नहीं हूं, आप सब जानते हैं। क्या अल्लाह ताला इस बात पर ताकत रखता है कि गज़ा के मुसलमानों को बचा ले? बोलो भाई, क्या ये अल्लाह की कुदरत के बाहर है? क्या इसराइल अल्लाह की कुदरत से बड़ा है? क्या अमेरिका अल्लाह की कुदरत से बड़ा है? कुरान में बार बार अल्लाह ने कहा है वो कदीर है। कदीर का माना है कादिरुन अला कुल्ली शै, हर चीज पर अल्लाह कादिर है। कुन फयकून है, बस नेस्तो नाबूद कर देगा। जी हवा में हवा बना के छोड़ देगा। जी उस किया है इससे पहले उसने, कौम आद को किया, कौम समूद को किया, फिरौन को किया, हमान और कारून को किया है। उसके लिए आने वाहिद है, एक सेकंड है, एक सेकंड में उन्हें बर्बाद कर सकता है, एक सेकंड में अल्लाह ताला वो मजलूमों की मदद कर सकता है, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। क्यों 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 भाई? अरे भाई क्यों? सबर सबर, माशाल्लाह। इसलिए कि इम्तिहान तुम्हारा मेरा है। इस मौके पर दुनिया के मुसलमान क्या करते हैं ये अल्लाह देखना चाहता है। तुम क्या करते हो ये उसका इम्तिहान नहीं है, ये हमारा इम्तिहान है। इस मौके पर हम क्या कर सकते हैं और क्या कर रहे हैं? मैं तो ये भी मान के चलता हूं, बड़ी माजिरत के साथ, बड़ी माजिरत के साथ, अगर सामने मुसलमानों की लाशें भी हैं उस पर बैठकर भी हमारा नौजवान क्रिकेट देखेगा, ये मेरा मानना है। बच्चों की लाशों पे बैठकर भी औरतों की एक जुनून है, दीवानगी है, नौजवान के अंदर एक दीवानगी है, जुनून है, इस हद तक जुनून है, कुछ भी हो जाए अपने मामूलात जिंदगी में फर्क नहीं आने देगा। वो मैं जो हूं वो हूं, मैं बदलूंगा नहीं, मैं अपने आप को कभी नहीं बदलूंगा। चीख मारेगा, मैं मस्जिद नबवी में बैठा हूं, असर की नमाज के बाद का वक्त है, दुनिया के एक बड़े आलिम सुलेमान रुहेली साहब, शायद शेख को पढ़ाए होंगे, उनका दर्स चल रहा है, मौका है बकराईद का। उस वक्त भी गज़ा पर ये बम बरसा रहा है। एक नौजवान मदीने में खड़ा हुआ, उसने पूछा, खौल रहा है खून, इन्नी उरीद अन अज़हब इला गज़ा व उक़ातिल मअल यहूद, मैं चाहता हूं गज़ा जाऊं, यहूदियों से लड़ूं। शेख ने कहा अला रिसलिक, अरे भाई जरा सब्र से बात करो, तेरे जाने से उनको क्या फायदा होगा, मजीद एक आदमी एक्स्ट्रा हो गया। तू डॉक्टर है? ऐसे ही पूछा, तू डॉक्टर है? अगर तू डॉक्टर है तो वहां जा, मरीज हैं, हाथ कटे हुए, पैर कटे हुए, सर कटे हुए, तो उनकी खिदमत कर सकता है। अगर नहीं है तो तेरे जैसे नौजवान सैकड़ों हैं वहां, तेरे जाने से वहां कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
मुझसे आज बाद नमाज जुमा एक नौजवान ने पूछा, इस मौके पर हमें करना क्या चाहिए शेख? जी हां, गर्दन कटाने रेडी है नौजवान, सुबह की नमाज पढ़ने रेडी नहीं है। सही क्या भाई? अरे सही गलत? आज पढ़े क्या फजर? आज फजर पढ़े क्या? गर्दन ये है, फला है, फला है। अरे भाई तू नमाज पढ़ा क्या? अल्लाह अज़्ज़ वजल तेरे से जो सवाल करेगा ना, तैयारी उसकी कर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में मौजूद हैं, हजरत अली मौजूद हैं, अबू बकर मौजूद हैं। सुमैया रजी अल्लाह अन्हा को नबी के रहते हुए एक पैर को एक ऊंट से, दूसरे पैर को दूसरे ऊंट से बांधकर एक को मशरिक में एक को मगरिब में भगाया गया। और जब अच्छी तरीके से पैर चीर दिए गए, हाथ में नेजा लेकर अबू जहल ने मारने से पहले पूछा, बोलो अल्लाह दो हैं। उस औरत ने कहा, मर जाऊंगी मगर ये नहीं कहूंगी अहद, अहद एक है अल्लाह ताला, कुल हुवल्लाहु, यही जुमला कहा, बीच में मारा, दो टुकड़ों में बढ़ गई। मेरा सवाल आपसे है, नबी ने क्या किया, सहाबा ने क्या किया? वो जुल्म को देखते हुए अल्लाह के रसूल और सहाबा ने क्या किया? वही करो जो नबी ने किया, वही करो जो सहाबा ने किया। क्या किया नबी ने? नबी ने क्या किया? चलो जी अली, चलो जी अबू बकर, अबू जहल के रात में घर में हल्ला बोलते हैं, टुकड़े टुकड़े करके आ जाते, ये किया नबी ने? सबरन या आल यासिर, क्या है जुमला? सबरन या आल यासिर, ए यासिर के खानदान वालों सबर करो, सबर करो, सबर में इतनी ताकत है, अल्लाह की कसम इंशाअल्लाह, नसर मा सबर, सबर के साथ अल्लाह ने नसर को जोड़ दिया है। नसर किसे कहते मालूम? कामयाबी को। किसको बोलते हैं कामयाब? एक सवाल करूं आपसे जी, मैं मेरी तकरीर खत्म करता हूं पांच मिनट में, शेख को बुला लेता हूं, ठीक है इंशाअल्लाह। एक सवाल करके मैं एक जवाब देकर अपनी तकरीर खत्म कर लेता हूं इंशाअल्लाह। कुरान पर यकीन है? अरे बोलो जी, ये जुमा का खुतबा नहीं है ना, पढ़ ले कर चले जाओ, तुम्हें सुन ले कर चले जाओ, एक तकरीर है जो बोली जा सकती है, सुनी जा सकती है, सामने पूछी जा सकती है। अल्लाह के कलाम पर तुम्हें यकीन है? खाली ये मुसलमान नहीं, ये लोग जो YouTube पे रिकॉर्ड करके डालते हैं ना, वो हजारों मुसलमानों से पूछ रहा हूं, अगर है अल्लाह ने ये कहा है, इन तस्बिरू व तत्तकू ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैया, सूरह आले इमरान की आयत है, अगर तुम सब्र से काम करो और खुद मुत्तकी बन जाओ, क्या करो? खुद अच्छे बन जाओ, खुद मुत्तकी बन जाओ, तकवे की जिंदगी खुद इख्तियार कर लो, तुम अल्लाह वाले हो जाओ। अल्लाह का कलाम कहता है ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैया, ये जुमला मेरे साथ पढ़ो, ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैया, उनकी कोई प्लानिंग, उनकी कोई तदबीर, उनका कोई मकर तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा, ये अल्लाह कह रहा है, सुभान अल्लाह। ये कुरान की आयतें हैं, इसलिए इस मौके पर जोश से ज्यादा होश में काम करो, और जैसे अभी मुझसे पहले शेख ने कहा, दुआओं में उन्हें याद रखो इंशाअल्लाह, तहज्जुद पढ़ो, सजदे में माथा रगड़ो, उस वक्त अल्लाह आसमान दुनिया पर आता है, अल्लाह सवाल करता है, और वो सजदे में दुआ करो, अल्लाहुम्मंसुरिल मुस्लिमीन फी फलस्तीन, अल्लाहुम्मंसुरिल मुस्लिमीन अलमज़लूमीन फी गज़ा, कर सकते हो तो ये करो जी, ये हिम्मत का काम है, बातें बड़ी बड़ी ना करो, अगर है दम तुम्हारे अंदर तहज्जुद पढ़ो, तहज्जुद में सजदा करो, सजदे में ये दुआ मांगो, करोड़ों लोगों की दुआओं में एक की भी कबूल हो जाए और वो गज़ा के लोग बच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, करेंगे, अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। चलें, दो बातें मेरे उनवान से लगाकर, मुस्लिम तालिबात जो कॉलेज में पढ़ती हैं, पता नहीं किसने ये उनवान बनाया, मुस्लिम तालिबात जो कॉलेज में पढ़ती हैं उन पर मुझे बात करना है, कॉलेज में पढ़ें या कॉलेज में न पढ़ें, इतना जहन में रख लीजिए, पढ़ने का हक सबको है, लड़के को भी है लड़की को भी है, और दलील है कुरान मजीद की, हदीस सही मुस्लिम की, तलबुल इल्मी,
फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, बचपन से पढ़े नहीं, हर मुसलमान पर इल्म का हासिल करना फर्ज है। अब यहां औरत और मर्द में फर्क नहीं है, मर्द पर भी है औरत पर भी है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दर्स देते थे। दर्स में क्या होता, आगे मर्द बैठते, पीछे औरतें बैठती। औरतों को कुछ मसले ऐसे आते, मर्दों के सामने वो औरतें पूछ नहीं सकती थी। इसलिए एक औरत ने खड़े होकर नबी से कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमारे लिए अलग दिन बनाइए, अलग दिन, उसमें मर्द नहीं आना, हमारे लिए अलग से आप दर्स रखिए। यह शौक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने औरतों ने जाहिर किया, अल्लाह के नबी ने उनके लिए अलग दर्स मुकर्रर किया। पढ़ने का हक उन्हें है, और कौन सी तालीम हासिल करने का, दोनों तालीम, दुनियावी तालीम भी अल्लाह उन्हें अता फरमाए, मेरी दुआ है मुसलमान बच्चियां अच्छी डॉक्टर बने, आमीन तो बोलो जी, बाबा मुसलमान बच्चियां सुभान अल्लाह अच्छी टीचर बने, मुसलमान बच्चियां बहुत सारे जो भी अच्छे करने के उनके काम उनके लायक हैं अल्लाह उन्हें अता फरमाए, ठीक है, मगर साथ में वो मुसलमान बन के रहें। अफसोस इस मौजू को थोड़ा मैं आगे लेकर गया तो शेख का टाइम खा लूंगा मैं पूरा जी। अफसोस क्या होता है, SSLC पढ़ी हुई, सेवेंथ पढ़ी हुई बच्चियां आज भटक नहीं रही हैं, डबल ग्रेजुएट बच्चियां भटक रही हैं। अभी कैसे भटक रही, किसी भी रजिस्ट्रार ऑफिस में चले जाओ, ऐसा भाग रही है, ये भी नहीं देख रही है जिसके साथ भाग रही है वो मुसलमान है गैर है फला है फला है। अपना भी नाम बदनाम, वालिद का नाम बदनाम, बेचारा वो गांव में रहने के लायक नहीं, मुआशरे का नाम बदनाम, सोसाइटी का नाम बदनाम। एक शख्स मेरे पास आया बेचारा, डरते डरते डरते, एक मस्जिद में, मस्जिद में नहीं बोलूंगा, वो जुमा के बाद, क्या सवाल था मालूम उसका, शेख मेरी घर में एक बच्ची भाग गई है, एक हफ्ते के बाद वापस आई है, इद्दत कैसे गुजारना, क्या सवाल है, ये दो तीन महीने के अंदर की बात बोल रहा हूं, एक हफ्ता भागने के बाद एक मुसलमान बच्ची वापस आई है, सवाल यह है इद्दत कैसे गुजारना। इस मोड़ पर हम जी रहे हैं, इस दौर में हम सांस ले रहे हैं, शुतुरमुर्ग की तरह अपनी मुंडी को अंदर डालकर यह न समझो कि मैं बच गया हूं। इस वक्त वो बच्चियां खास तौर से जो कॉलेज में पढ़ रही हैं, उन बच्चियों की दीनी तरबियत उसकी सख्त जरूरत है मेरे भाई, जो पढ़ाना पढ़ाओ मगर साथ में बच्चियों को दीन पढ़ाओ, वो जो बनना चाहे बनाओ मगर बचपन से उनके दिमाग के अंदर दीन डाल दो, अल्हम्दुलिल्लाह उसे दीनदार बनाओ, इसकी सख्त जरूरत है आज के अंदर। और मैं मेरी बात को खत्म करता हूं, बहुत थोड़ा सा टाइम है मेरे पास, बहुत सारी हमारे पास उलमाए कराम गुजरे हैं, उन उलमाए कराम में औरतें भी हैं सुभान अल्लाह। आप लोगों को इल्म नहीं होगा, उलमा जानते हैं, हमारे दीन में जो बड़े बड़े उलमा गुजरे हैं उनमें से एक नाम है इब्न तैमिया रहिमहुल्ला, क्या नाम, बहुत बड़े आलिम, इनके टीचरों में इनके असातिजा में चार असातिजा लेडीज हैं, अल्लाह अकबर, इन्होंने लेडीज से इल्म हासिल किया है, बहुत बड़े आलिम। मैंने कई बार एक जुमला कहा, आज भी कहता हूं तुम्हारे सामने, हमारे पास बुखारी है, नाम सुने सही बुखारी, सही बुखारी नाम सुने हैं, उसकी जो शरा है, शरा बोलते हैं एक्सप्लेनेशन को, उसे बोलते हैं फतहुल बारी, क्या बोलते हैं, एक हदीस उसकी शरा, फतहुल बारी जिन्होंने लिखा है उनका नाम है हाफिज इब्न हजर असकलानी, क्या नाम, हाफिज इब्न हजर असकलानी रहमहुल्ला, ये मेरी आखिरी बात होगी इंशाअल्लाह ताला। वो उनका काम क्या था, जो भी मुहद्दिस वो जमाने में गुजरते उनकी जिंदगी की हालतें वो लिखते, उनका नाम कहां पैदा हुए कितनी हदीसें रिवायत किए, उस किस्म की उनकी किताबें हैं हाफिज इब्न हजर असकलानी रहमहुल्ला की। उनकी एक बहन का इंतकाल हुआ, मौजू हमारा लड़कियां हैं ना बच्चियां, उनकी बहन का इंतकाल हुआ, इंतकाल जब हुआ बहन की उम्र थी 20 पर 8 साल,
وہ لکھتے ہیں حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ اپنی بہن کے بارے میں لکھتے ہیں، کانت محدثہ، میری بہن محدثہ تھی، حدیث کا علم رکھنے والی، کانت حافظہ، میری بہن حافظہ تھی. ذرا اس جملے کو غور سے سن لو، حافظہ کا معنی کیا ہے معلوم؟ کیا جی معنی حافظہ کا؟ میری بہن حافظہ تھی، اس کا معنی کیا ہے؟ کوئی ایک بھی بولے نا میں انعام دوں گا انشاءاللہ. رحمانی کے بچے چھوڑ کو جو بار بار میرے سے سنتے ہیں اور سامنے بیٹھی. جی اگر یہ اصطلاح حدیث میں لائی جائے جسے ایک لاکھ حدیثیں یاد ہوں، کتنی؟ چائے میں دماغ رکھے تو سمجھ میں نہیں آتا، بریانی میں دماغ رکھے تو سمجھ میں نہیں آتا. ایک لاکھ حدیثیں جسے یاد ہو اسے حافظہ بولتے ہیں. کہتے ہیں میری بہن حافظہ تھی، عورت ہے، ایک لاکھ سے زیادہ حدیثیں اسے یاد ہیں. اللہ اکبر. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، پورے انڈیا میں ڈھونڈو کوئی ایک عورت کو لے کر آؤ جسے 1000 حدیثیں یاد ہوں. میرا چیلنج ہے آپ ڈاکٹر مل جائے گی آپ کو، انجینئر مل جائے گی، پروفیسرز مل جائیں گے آپ کو، 100 حدیثیں یاد رکھنے والی ایک بچی نہیں ملے گی آپ. وہ ایک اور جملہ وہ کہتے ہیں ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ، ہی امی بعد امی، میری ماں کے بعد وہی میری ماں تھی. آج میں جو بھی ہوں، بچپن میں ماں باپ مر گئے، مجھے حافظ بنانے والی، مجھے محدث بنانے والی، مجھے پڑھانے والی 14 سال کی عمر میں مکے میں تراویح سنائیے حافظ ابن حجر عسقلانی، مجھے اس لائق بنانے والی میری بہن ہے. سبحان اللہ. میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اس پر ختم بھی کرتا ہوں. جی کوئی ہے آج پورے انڈیا کے اندر جو حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کی بہن کی طرح ہو؟ آپ جو پڑھنا چاہیں پڑھائیے. میرے والدین سے گزارش ہے، ماں باپ سے گزارش ہے، جو پڑھاتے ہیں بچیوں کو ضرور پڑھائیں، مگر ساتھ میں یاد رکھو دینی تعلیم ضرور سکھائیں انشاءاللہ تعالی. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، وقت کی قلت کی بنیاد پر سارے موضوع کو میں سمیٹ نہیں سکا ہوں، میری اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی یہ موضوع خاص طور سے کالج میں پڑھنے والی جو بچیوں کا جو مسئلہ ہے، اللہ تبارک و تعالی اس مسئلے کو حل فرمائے. اللہ سے دعا کیجئے، سب سے اہم چیز ہے ہمارے مسلمانوں کو اللہ توفیق عطا فرمائے ایسے کالجز کھولنے کی جس میں ہماری بچیاں نماز پڑھتے ہوئے، جمعہ پڑھتے ہوئے، اسکارف کے ساتھ، نقاب کے ساتھ ڈاکٹر بن سکیں. آمین بھی نہیں بولتی ہے، بخیل قوم ہے یہ. چھوٹی جونیئر ٹیم کو چھوڑے تو کون بھی جو ہے ساتھ دے رہے نہیں بھائی. وہ جب مسئلہ ہوا تھا کرناٹکا میں، سارے اٹھ کو کھڑ گئے تھے تب حجاب کے مسئلے میں، جیسے ہی وہ ختم ہوا سب سو گئے واپس. یہ ہماری قوم ہے. یہ ہماری بچیوں کو اللہ علم بھی عطا فرمائے، دین بھی عطا فرمائے، اخلاق بھی عطا فرمائے، ایسے کالجز اللہ ہمیں کھولنے کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، آج میں بولا آج سلفیا کے اندر، جی ہمارے ایک ایڈیٹر ہیں راہ اعتدال کے، انہوں نے کہا تھا، یہ ان کی رپورٹ ہے، بنگلور شہر کے اندر رمضان المبارک کے مہینے میں ایک دن میں 5 کروڑ کے سموسے بکتے ہیں. کتنے؟ یہ تو آپ ادھر ادھر دیکھیں گے، میں نہیں، مسئلہ سموسے کا. جی کتنے بکتے ہیں؟ 30 دن میں کتنے کروڑ ہوئے؟ جی 150 کروڑ. ڈوب مرنے کی بات ہے. یہ وہ قوم ہے جو سموسوں پر ایک مہینے میں 150 کروڑ خرچہ کرتی ہے، اور یہ قوم سے ایک صحیح ڈھنگ کی کالج منوائی نہیں جاتی، پھر بھی تقریریں کرواتے ہیں، پھر بھی تقریریں کرواتے ہیں. جو قوم سموسوں پہ جو پیسہ خرچہ کرتی ہے نا، ایک مہینے کے جو سموسے ہیں اتنے پیسے اگر ڈالیں گے تو بہترین سے بہترین یونیورسٹی ہم بنا سکتے ہیں، اور تب یہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اس مسئلے کو اللہ تعالی غور سے سوچ کر اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک اعلان ہے میرا، کھڑے ہو گئے ماشاءاللہ امیر صاحب، بولے صاحب مین چیز چھوڑ کو آ جا رہی ہوں تمہیں، اسٹیج چھوڑ کو. ماشاءاللہ یہ مسجد بہت چھوٹی تھی جب یہاں کے لوگوں نے اسے شروع کیا، کئی لوگ اس وقت زندہ بھی نہیں ہیں جنہوں نے اس مسجد کا آغاز کیا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھرے، اللہ تعالیٰ جنہوں نے اس مسجد کے لیے کوششیں کی اللہ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے. جی راتوں رات یہ مسجد تعمیر کی گئی،
उसके बाद फिर इसे बड़ा किया गया। एक और जमात आई, जितने भी लोग जिम्मेदार बने हर एक ने अपना हक अदा किया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सबको उसका बदला अता फरमाए। ये इतनी बड़ी मस्जिद नहीं थी, जमीन खरीदी गई, इस मस्जिद को कुशादा किया गया। आज माशाल्लाह शहर बेंगलुरु की जो कुरान और हदीस की मस्जिदें हैं उनमें से एक बेहतरीन मस्जिद है ये, अल्लाह के फजल व करम से। जिन्होंने इसके लिए मेहनत की है अल्लाह दुनिया और आखिरत में अल्लाह उसका बदला अता फरमाए, अल्लाह ताला उनकी हर परेशानी को दूर फरमाए। अब जो कमेटी है या जो लोग हैं वो भी और इस मस्जिद के मुसल्ली भी आगे की जगह लिए हैं माशाल्लाह, आगे की जगह लिए हैं। ये कॉम्पिटिशन है अच्छी चीजों में माशाल्लाह। मस्जिद के सामने का जो हिस्सा है उसे इन्होंने खरीदा है, और कमाल की बात 60 लाख में खरीदा है, 40 पर 1 लाख अदा हो चुके हैं, खुशी की बात है ये। 19 लाख बाकी हैं और वो 19 लाख का ऐलान आज आप लोगों के सामने किया जा रहा है। आप आगे आइए इंशाअल्लाह ताला, अपने मरने के बाद के लिए अपना जरा तोशा रेडी कर लीजिए। अपने मरने के बाद के लिए हर आदमी अपने अपने हिसाब से अल्लाह को कर्ज दीजिए। किसको? जरा परेशान हो जाएंगे, क्या बोल को जा रही मौली साहब, तुम्हें दीवाने कीवाने हो गई क्या तुम्हें जी? क्या बड़ा लफ्ज बोल डाले हजरत तुम्हें आज। अब कुरान सुनो, मन अल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे? मैं कुरान का लफ्ज बोल रहा हूं, कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे? अल्लाह ये चीज दुगनी तिगनी 700 गुना बढ़ाकर और बढ़ाकर अल्लाह ताला तुम्हें यह अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, नबी भी करते थे ऐलान, जुमा में करते थे, सुभान अल्लाह। दो सहाबा आए, एक हजरत उमर आए, आधा घर झाड़ कर लेकर आ गए, आधा घर। अबू बकर आए, उस वक्त उनके घर में कुछ नहीं था, एक थैली में जरे खजूर लेकर आए, सुभान अल्लाह। मैं यही कहूंगा, तुम्हारी हैसियत अगर अबू बकर रजी अल्लाह अनहु जैसी है उतना ही सही, अगर तुम्हारी हैसियत हजरत उमर जैसी है तबूक के मौके पर उतना ही सही। आप अल्लाह के इस घर में आगे बढ़ चढ़कर आप हिस्सा लीजिए इंशाअल्लाह, और आलीशान और बेहतरीन अल्लाह का ये घर बनाइए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमारे दिए हुए मालों को कबूलियत का दर्जा अता फरमाए, हमारे मरहूमीन के लिए अल्लाह मगफिरत का जरिया अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।